टाटा वालों का पास तो इसका कोई सॉल्यूशन था ही नहीं। भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये आवाज कहाँ से आ रही है। सोचो इशू भाई अभी तक ठीक नहीं हुआ, ये बार बार निकल जाता अपने आप। नो फोटोग्राफी, नो वीडियोग्राफी। लोग कहते हैं कि टाटा की सर्विस अच्छी नहीं होती, तो आज हम जा रहे हैं टाटा के शोरूम पे अपनी टियागो की सेकंड सर्विस कराने, 7500 किलोमीटर वाली। तो आज हम चेक करेंगे कि उनकी सर्विस कैसी है एंड उससे पहले क्या क्या कंप्लेंट्स हैं टियागो के अंदर, उसके बारे में बात कर लेते हैं। नंबर 1 कंप्लेंट जो मेरे को इसके अंदर लगती है वो लगती है कि जब भी लाइट ऑन करते हैं तो रेडियो के अंदर डिस्टर्बेंस आता है। अगली कंप्लेंट हमारी ये है कि ये जो पीछे वाला दरवाजा है इसके अंदर से एक चू चू की आवाज आती है, थोड़ी सी रैटलिंग नॉइज है, और वो गाड़ी लेने के स्टार्टिंग से ही है, तो एक ये थोड़ा सा इशू लगता है। और एक और जो कंप्लेंट मेरे को इसके अंदर लगती है, ये गाड़ी थोड़ी सी मिसिंग मारने लग जाती है। अब मिसिंग क्यों मारती है उसका रीज़न नहीं पता, लेकिन जब हाई स्पीड से हम लो स्पीड में आते हैं तो गाड़ी मिसिंग करके बंद हो जाती है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। और एवरेज की बात कर ही रहे थे तो आप सामने देख सकते हो, अभी कल शाम को इसको फुल किया गया है और 2 डंडे जा चुके हैं और 40 किलोमीटर बस अभी तक चली है। तो ये थोड़ा सा एक मेरे को लगता है कि भाई एवरेज बहुत कम है। तो आप लोगों ने सुन लिया भाई, कुछ ऐसी आवाज आ रही है, रैटलिंग नॉइज, और ये बहुत ही इरिटेटिंग है यार। चू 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 सी बजती रहती है, मतलब मनमर्जी के टाइम पे निकाल सकते हैं हम इस आवाज को, तो थोड़ा सा अजीब लगता है। बाकी एक बार और कोशिश करते हैं आपको सुनाने की। प्रयास फिर से निकाल देगा ना, ये देखो ये मिसिंग होके बंद भी हो गई गाड़ी। लो सेकंड गियर में बंद हो गई यार, निकालियो आवाज। तो मैं और प्रयास यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि ये आवाज कहाँ से आ रही है फाइंड आउट करने के लिए, बट हो नहीं पा रहा है। एक बार ट्राई करना, ऊपर भी दबा के देख। सीट का है क्या, दबाना करना। भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये आवाज कहाँ से आ रही है। सोचो भाई गाड़ी ली है, पैसे दिए हैं, तो फिर ऑब्वियसली अगर हमको कोई कमी लगेगी तो मैं ये नहीं चाहता कि भाई आप लोगों को मिसगाइड करूं। तो जो मेरे को कमियां लगती हैं, जो मेरे को प्रॉब्लम्स लगती है अपनी टाटा के साथ, मैं आपको वही बताता हूँ। ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती उनको डिफेम करने में लगे हुए हैं। आ गए अपने टाटा मोटर के सर्विस पे, लेकिन अपॉइंटमेंट तो है, अब एक बार चेकआउट करा लेते हैं, इनसे पूछ लेते हैं कि भाई क्या है, गाड़ी ले रहे हैं या नहीं ले रहे, क्योंकि 8 बजे का टाइम था और हम आए हैं 10 बजे। आई होप सो ले लेनी चाहिए, बट खाली सेकंड सर्विस है तो फिर बस जो इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करके और वॉशिंग करके देना है। कोई इंजन ऑयल वगैरह चेंज तो है नहीं इसके अंदर। हम लोग यहाँ पे 9:55 पे आ गए थे, 10 मिनट हो चुके हैं हमको वेट करते करते, लेकिन कोई भी एडवाइज़र वगैरह, मतलब हम अंदर भी बात कराए लेकिन एडवाइज़र की कमी है और गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा इनके पास। हमारा जो नंबर है आज 24 है, सामने आप देख सकते हो और भी गाड़ी आ रही है, जैसे ये अभी अल्ट्रॉस आई है, ये 28 नंबर है, वो वाली टियागो 29 नंबर है। तो ऐसे ऐसे हो रहा है यहाँ पे, और ये गाड़ियाँ ज़्यादा हैं और एडवाइज़र इनके पास कम है, इसलिए ये लोग डेली के 80 लेते हैं। यहाँ पे तो साफ साफ लिखा है नो फोटोग्राफी नो वीडियोग्राफी, ये देख, नो फोटोग्राफी नो वीडियोग्राफी। तो डरते हैं ये लोग, होंडा वाले मना नहीं करते, जीप वाले मना नहीं करते कभी भी। महिंद्रा और ये तो बहुत, हुंडई, महिंद्रा, मारुति, टाटा, ये तो बहुत डरते हैं। सारा सामान वगैरह निकाल के बैग में रख दे पीछे, और यहाँ पे फोटोग्राफी वगैरह हो रही है ताकि बाय चांस अगर कोई स्क्रैच वगैरह आए तो फिर दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी रहे। प्रूफ ले रहे हैं कि भाई गाड़ी में ये स्क्रैच है। अब एक बार टेस्ट ड्राइव पे चलते हैं, टेस्ट ड्राइव पे दिखाता हूँ कि मैं क्या आवाज़ है और उसका क्या सॉल्यूशन निकल के आता है। तो ये हमारे टेक्नीशियन है टाटा के, और इन्होंने भी ये आवाज़ पहली बार सुनी है किसी गाड़ी के अंदर। तो अब ये देखो भाई, टेस्ट ड्राइव पे जा रहे ना, तो वहाँ पे पता लग जाएगा, आप अपने आप देख लेना भाई दबा दबा के कि कहाँ से वो आवाज़ आ रही है। बताओ भाई किस चीज़ की आई है, मेरे तो समझ में नहीं आ रही। देखो भाई डिक्की की है ना, लो भाई इसको खोलो, अब चेक कर लो। अच्छे से चेकिंग कर रहे हो भाई, अपने बीच में रख दो इसको। आगे जो चूचू आवाज आ रही है वो ये वाली है, ये सीट की है। मैंने रिसर्च कर ली, सारा काम कर लिया। वो जो आवाज है वो इस चीज़ की निकल के आ रही है, जब ये जो रबड़ है ये हार्ड हो चुकी है और ये रबड़ यहाँ पे आके टच होती है इसके साथ यहाँ पे, तो ये लोहे का है और ये रबड़ है, तो ये दोनों जब टच होती है तो चू चू आवाज़ बन रही है इस चीज़ से, और कोई रीज़न नहीं है। बाकी यहाँ से फिटिंग वगैरह सब बढ़िया है, इतनी हार्ड दे रखी है। नीचे आप देख सकते हो ये भी बहुत अच्छे तरीके से दे रखा है।
मतलब जो इसके ऊपर ये ऐसे आके रेस्ट जो करता है, तो कोई इशू नहीं है। बस एक ये रबड़ का मेरे को इशू लगा, जो कि कह रहे हैं कि लुब्रिकेशन करेंगे और अंदर से इसकी सीट की भी लुब्रिकेशन करेंगे, जो इसकी चूचू की आवाज़ बन रही है। प्राउड सवारी ऑटो में बैठ चुके हैं, लेकिन यार जीप कंपस वालों ने, मैंने देखा था वीडियो में कि भाई अपने छोड़ के आ रहे हैं मेट्रो तक, टाटा वाले नहीं छोड़ते किसी को। और क्या पता भाई जीप कंपस वाले भी यूट्यूबरों को छोड़ते हो, हमें तो कोई नहीं छोड़ने जा रहा। बोला कि भाई अपने आप निकल जाओ आप पकड़ के ऑटो। यहाँ पे बर्थडे की पार्टी ली जा रही है मेरे से। मैं पहले ही बता दिया था कि आपकी गाड़ी में बहुत टाइम लगने वाला है, क्योंकि सॉफ्टवेयर अपडेट जो आया है सीएनजी के लिए स्पेशली, तो वो गाड़ी के लिए नहीं है, वो सीएनजी किट के लिए अपडेट होता है बेसिकली, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगना था। तो अभी मैं आपको टाइम वगैरह दिखा देता हूँ। टाइम हो रहा है हमारा 7:02 और हमको बोला कि आप आ जाओ 7:30 बजे तक आ जाओ, लेकिन हम लोग यहाँ पे थोड़े से लेट हो रहे हैं। कितने घंटे का अपडेट था प्रयास? 4 घंटे का। 3.5 बोर्ड तो 3.5 घंटे के आसपास का अपडेट है वो। और लेकिन एक और बात है, अगर बाई चांस बीच में इंटरनेट चला गया तो वो स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा दोबारा, तो वो दोबारा से भाई पूरा एकदम रीस्टार्ट उसका करना पड़ेगा। अपडेट हो गया वो सॉफ्टवेयर वाला? ठीक है भाई, मैं आ रहा हूँ। आजकल सर्विस सेंटर वाले कितने डेडिकेटेड हो गए हैं। पहले बोलते थे कि 6 बजे तक आ जाओ, अपनी गाड़ी ले लो, नहीं तो फिर हम तो बंद कर रहे हैं, कल आके आप ले लेना। यहाँ पे ये लोग बोलते हैं कि सर कल मत आओ, आज ही आ जाओ, भले लेट आ जाओ आप, हम वेट कर लेंगे आपका। 7:45 तक पहले तो बहुत रेयर चांस होता था, 8 बारिश वगैरह लगवाने के बाद। 8 बजे तक तो सर्विस सेंटर भूल जाओ कि आपको कोई गाड़ी मिलेगी सर्विस होकर रात को 8 बजे। लेकिन जीप में भी आपने देखा, वहाँ पे भी भाई मतलब उन्होंने अच्छे से ट्रीट किया। यहाँ पे भी इन्होंने बोला वी विल वेट, आप आ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज़ के लिए तो भाई टाटा को थम्स अप है बिल्कुल। अब मेरे को ड्राइव करना पड़ेगा भाई, क्योंकि जल्दी पहुँचना है थोड़ा। तो माइकल शूमाकर अब गाड़ी चलाने वाले हैं यहाँ पे, और प्रयास बैठ रहा है साइड में, तो हम तो अंदर से ही शिफ्ट हो जाते हैं ऐसे। एग्जैक्ट हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पे 8 बजने में 5 मिनट पहले। और बाकी यार यहाँ पे ना थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ, टाटा की गाड़ी में तो अच्छा खासा लोहा लगाते हैं, लेकिन अपने सर्विस सेंटर में ना सीमेंट की कमी है। ये देखो पूरा ऐसे ऊपर से झड़ता रहता है, कोई भी बैठेगा ऊपर से नीचे झड़ जाता है। ठीक है सब A to Z क्लीनिंग वगैरह? हाँ क्लीनिंग भी ठीक है। मेरे को देखो यार, बाकी चीज़ें सुबह दिखाएंगे है ना। अभी अंधेरा है, कल सुबह मैं आपको डिटेल में दिखाता हूँ पूरी गाड़ी में क्या क्या काम हुआ है। कौन सी प्रॉब्लम? रेडियो चल रहा है, उसमें डिस्टर्बेंस नहीं आ रही ना। हाँ तो ये सुबह बताएंगे क्या क्या ठीक कर दिया टाटा वालों ने, और मेरे हिसाब से सारी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई है। सीट हिला के देखियो, सही है ना? बस तोड़ेगा क्या अब? तो भैया आपका गेट पास। तो थैंक यू विशाल भाई, आपने अच्छे से काम करवाया हमारा। बाकी कोई भी दिक्कत है परेशानी आएगी आपको जरूर बताएंगे हम। एक बात बता सकते हो आप मेरे को, पहले सर्विस सेंटर 6 बजे बंद हो जाते थे, आजकल यार इतनी देर तक काम चल रहा है। सर सर्विस इंडस्ट्री में आजकल जब तक कस्टमर सेटिस्फाई ना हो, उसकी वजह से आप लोग देर तक काम करते हैं। ठीक है भाई, बहुत मजा आया, थैंक यू। भाई रात तो काफ़ी हो चुकी है, आप लोग देख सकते हो 8:30 का टाइम हो चुका है अब, लेकिन फिर भी टाटा वाले अपने लिए काम कर रहे हैं यार, सीरियसली बहुत अच्छा लगा। अभी पीछे टियागो चल रही है, तो मैं आपको टियागो की लाइट्स दिखाता हूँ कि कैसी लगती है रात को और कितनी ब्राइट है। तो अब है नेक्स्ट डे एंड सुबह भाई अपने बज रहे हैं 8। अब मैं आपको बता देता हूँ कि गाड़ी के अंदर क्या क्या चेंजेस हुए हैं सर्विस के टाइम पे। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्लीनिंग के बारे में। ये क्लीनिंग एरिया एक आप देख सकते हो कि भाई अच्छे से साफ किया, कोई इशू नहीं है, लेकिन ये तार का इशू भाई अभी तक ठीक नहीं हुआ। ये बार बार निकल जाता अपने आप, इसको धागे से बांध लिया, सारी चीज़ कर ली। आप लोग मेरे को बताओ यार, ये आपकी भी टियागो में है या फिर बस मेरे साथ ही ऐसा कोई इशू है? तो ये मेरे को यार बहुत दिक्कत होती है। वाइपर वॉशर जब भी इसको चलाओ तो वो चलाते ही ये सारा पानी यही निकल जाता है, ऊपर आता ही नहीं है विंड स्क्रीन के ऊपर। बाकी अंडर बॉडी वगैरह सब अच्छे से साफ था, आते हुए थोड़ी बहुत गंदी हो गई है। बाकी एक और चीज़ दिखा देता हूँ मैं आपको, निक्कू भाई जंग लगना चालू हो गया है, ये देखो ये थोड़ा बहुत जंग लगना चालू हो गया है, जबकि गाड़ी साफ वगैरह भी रहती है, उसके बाद भी ऐसा जंग लग रहा है। तो थोड़ा ध्यान दो भाई क्वालिटी के ऊपर। तो गाड़ी के अंदर बैठ के देखते हैं कि क्या वो आवाज़ जो डिक्की की तरफ से आ रही थी वो खत्म हुई है या नहीं हुई। तो एक बार ट्राई करना प्रयास। अरे जल्दी कर रहे, सुबह पनवेल निकलना है। जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। ठीक है, तो आपने सुन ली, ये वाली आवाज अभी भी कंटिन्यू है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आया। उनसे देखो सॉल्यूशन निकला नहीं, सिंपल सी बात है। और सॉल्यूशन वो निकाल भी नहीं सकते यार, वो एक रबर का पार्ट है वो। लेकिन मैंने बोला इसको बदल दो, चेंज कर दो, लेकिन उन्होंने चेंज नहीं किया।
तो उन्होंने साफ साफ ये बोला कि बस तेल लगा के दे देंगे थोड़ा सा। अरे यार वो ऑयल वगैरह तो हम घर पे भी लगा सकते हैं, तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, वो आपकी ऐसी की ऐसी नॉइज़। अब बात करते हैं कंप्लेंट्स की जो हमने की थी, क्या वो रिजॉल्व हो पाई या नहीं हुई। ये देखो इसके ऊपर है ना, उन्होंने कुछ भी नहीं किया है। मेरे ख्याल से ये रबड़ भी वही की वही है, बस इसमें है ना ये देखो थोड़ा सा तेल सा लगा दिया है, मेरे हाथ पे भी लग रहा है ये। अब देखोगे ना, ये देखो काला काला सा लग के आ रहा है, तो ये तेल लगा दिया है इसके ऊपर और इसके ऊपर। तो ये रबड़ अभी भी सेम टू सेम ये रबड़ आवाज़ कर रही है जब वो यहाँ पे आके टच होती है। तो अब इसका जुगाड़ हमको ही ढूंढना पड़ेगा, यहाँ पे कोई डबल साइडेड टेप वगैरह लगानी पड़ेगी ताकि ये रबर और इसके कांटेक्ट टूट जाए और ये आवाज़ बंद हो जाए। तो टाटा वालों का पास तो इसका कोई सॉल्यूशन था ही नहीं। हमारी अगली कंप्लेंट थी कि ये जो सीट है इसके अंदर से चू चू और उसकी आवाज़ आती थी। तो अब हमारी एक बार हिलाना प्रयास थोड़ी बहुत, भाई कोई आवाज़ नहीं अब इसके अंदर भी, ये एकदम सॉल्व कर दिया उन्होंने। लेकिन इस बार मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आप सबको पता है कि इसके नीचे आता है सेंसर, वो भी सीट बेल्ट वाला। वो कैसे आता है मैं आपको दिखाता हूँ, धक्का देना पीछे से। यहाँ पे आपके नीचे की तरफ सेंसर आते हैं सीट बेल्ट के, जैसे ये रहा नीचे की तरफ ये वाला। तो हमने क्या किया था, उस वाली सीट का सेंसर हटा रखा था। काफ़ी लोगों को पता है, क्योंकि यार लोकल में जब चलते हैं तो फिर साइड मतलब बार बार बैठती आवाज़ करना चालू कर देती थी, तो इसलिए वो वाला हटा रखा था। पिछली सर्विस पे जब हम लोग गए थे तो वो किसी ने लगा के नहीं दिया, यानी उन्होंने अच्छे से इंस्पेक्शन नहीं किया होगा। लेकिन इस बार अच्छे से उन्होंने उसको दोबारा कनेक्ट करके दिया है। अगली जो हमारी कंप्लेंट थी वो थी रेडियो के बारे में। तो रेडियो वगैरह रिजॉल्व हो गया ना अपना, मतलब अभी हम आ रहे थे तो फिर हमने सुना भी था रेडियो वगैरह चला के शाम को आते हुए, तो कहीं पे भी ऐसी वो जो आवाज़ डिस्टर्बेंस थी बेसिकली एक वो वायरिंग में कोई अर्थिंग वगैरह का कुछ फॉल्ट आ रहा था, उसकी वजह से वो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गई, वो ठीक हो गया अब। तो हमारी सारी प्रॉब्लम्स बेसिकली उन्होंने रिजॉल्व कर दी है। कहीं पे भी हमको कोई शिकायत नहीं है टाटा से, बस एक मेरे को 2 शिकायत रह गई। अब देखो यार हर कंपनी के साथ होता है, 100 में से 100 कोई भी कंपनी नहीं होती है। आप एक तो ये प्रॉब्लम रह गई, और एक पीछे से जो बूट की तरफ से जो डिक्की में से आवाज़ आ रही है, ये 2 कंप्लेंट्स रह गई है हमारी। बाकी इनको कोई सॉल्व कर पाए या आपके पास कोई आइडिया हो तो बताना। टाटा वाले तो इनको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं अभी के लिए। एवरेज के बारे में जो हमारी कंप्लेंट थी उसके बारे में अपडेट मैं आपको आगे चल के दे दूंगा, क्योंकि अभी हमने इतनी चलाई नहीं है कि हम आपको बता पाए कि एवरेज क्या है और इसका प्रॉपर अब जाके, क्योंकि एक इसका एवरेज टेस्ट मैंने पहले किया था, उसमें हमको कम मिली थी, उसके बाद में आज तक मैंने किया नहीं है इसको टेस्ट। लेकिन अब जाके इसका प्रॉपर एक एवरेज टेस्ट की वीडियो हम लेके आएंगे ताकि सबको क्लियर हो कि क्या सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद माइलेज बढ़ती है या नहीं बढ़ती है। और भाई मुझे तो पता नहीं वो सॉफ्टवेयर अपडेट क्या होता है कैसे होता है, लेकिन कंप्यूटर से कनेक्ट करके उसको 3-4 घंटे लगाया था। तो आई होप सो कि बढ़नी चाहिए, और अगर बढ़ जाती है तो फिर भाई टाटा लेने से मेरे को बहुत फ़ायदा होने वाला है, मज़ा आ जाएगा। 5 स्टार क्वालिटी और एवरेज भी अच्छी, फिर तो मेरे को इस गाड़ी से कभी कोई कंप्लेंट नहीं होगी। तो 0 बिल आता है, सेकंड सर्विस पे भी कोई बिल नहीं है। अब अगली सर्विस पे इंजन ऑयल चेंज होगा तब होगा। लेकिन एक चीज़ और थी, इस सर्विस के अंदर इन्होंने हमको बोला था कि आप AC क्लीन करा लीजिए। वो जो मेरे को थोड़ा सा है ना वो फालतू की चीज़ लगती है इनिशियली, बिकॉज यार आज तक मैंने बाकी किसी भी गाड़ी में नहीं कराई। वो WRV खड़ी, यहाँ पे क्विड खड़ी, ये खड़ी, मैंने कभी भी नहीं कराई। लेकिन इसके अंदर वो कह रहे थे कि AC क्लीन करा लो, वो जो फॉर्म सी आते अंदर डालते हैं, फिर एक पाइप सा, फिर वो फॉर्म बाहर निकल के आती है। तो पर मेरे को वो यूज़लेस लग रहा था, इसलिए मैंने नहीं कराया। और गाड़ी अभी नई है, 4 महीने हुए हैं बस, 4-5 महीने। तो फिर वो 1 साल के अंदर कराने की सोची है मैंने, इसलिए मना कर दिया। उसके लिए कितना बोला था, 1100 रुपये। तो 1100 रुपये मेरे को वर्थ इट नहीं लगे। बाहर से आप उसको बहुत सस्ता करा सकते हो, और वो कोई टाटा का मैंडेटरी भी नहीं था। तो आप लोग कमेंट्स में बता सकते हो, अगर आपके पास टाटा की गाड़ी है, कोई भी टाटा टिगोर, टियागो, नेक्सॉन, तो आप लोग बता सकते हो कि आपको सर्विस कैसी लगती है टाटा की, एंड आर यू सेटिस्फाइड विद द टाटा सर्विस और नॉट। तो मिलते हैं अगली किसी और अच्छी वीडियो में। टिल देन, जय हिंद, जय श्री राम।